हाय दोस्तों, वेलकम है आप सभी को हमारे इस चैनल जीके एंड करंट अफेयर्स में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे टॉप 10 कंप्यूटर एमसीक्यू जो सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की पहला क्वेश्चन, www स्टैंड फॉर। यहाँ पे पूछा गया है कि www के फुल फॉर्म क्या है। यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन ए वर्ल्ड होल वेब, ऑप्शन बी वाइड वर्ल्ड वेब, ऑप्शन सी वेब वर्ल्ड वाइड एंड ऑप्शन डी वर्ल्ड वाइड वेब। तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वर्ल्ड वाइड वेब। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग आर कंपोनेंट्स ऑफ सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। यहाँ पे पूछा गया है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का कंपोनेंट क्या है। यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन ए अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट एंड माउस, ऑप्शन बी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट एंड कंट्रोल यूनिट, ऑप्शन सी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट एंड इंटीग्रेटेड सर्किट, ऑप्शन डी कंट्रोल यूनिट एंड मॉनिटर। तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट एंड कंट्रोल यूनिट। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, व्हिच अमंग फॉलोइंग फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर हार्ड। इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन ए फास्ट जनरेटर कंप्यूटर था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए वैक्यूम ट्यूब्स एंड मैग्नेटिक ड्रम, ऑप्शन बी इंटीग्रेटेड सर्किट्स, ऑप्शन सी मैग्नेटिक टेप एंड ट्रांजिस्टर, ऑप्शन डी ऑल ऑफ द अबव। तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वैक्यूम ट्यूब्स एंड मैग्नेटिक ड्रम। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, वेयर इज रैम लोकेटेड। यहाँ पे पूछा गया है रैम कहाँ पे रहता है। यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन ए एक्सपेंशन बोर्ड, ऑप्शन बी एक्सटर्नल ड्राइव, ऑप्शन सी मदरबोर्ड, ऑप्शन डी ऑल ऑफ द अबव। यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मदरबोर्ड। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, इफ़ ए कंप्यूटर हैज मोर देन वन प्रोसेसर देन इट इज़ नोन एज। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर एक कंप्यूटर के पास एक से ज़्यादा प्रोसेसर रहे तो उसको क्या कहते हैं। यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन ए यूनि प्रोसेस, ऑप्शन बी मल्टी प्रोसेसर, ऑप्शन सी मल्टी हेडेड, ऑप्शन डी मल्टी प्रोग्रामिंग। तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मल्टी प्रोसेसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 6, if a computer provides database service to other then it will be known as। यहाँ पे पूछा गया है कि अगर एक कंप्यूटर अन्य एक कंप्यूटर को डाटाबेस सर्विस प्रोवाइड करता है तो इसे क्या कहा जाता है। यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन ए वेब सर्वर, ऑप्शन बी एप्लीकेशन सर्वर, ऑप्शन सी डाटाबेस सर्वर, ऑप्शन डी एफटीपी सर्वर। तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डाटाबेस सर्वर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 7, फुल फॉर्म ऑफ यूआरएल इज। यहाँ पे यूआरएल का फुल फॉर्म पूछा गया है। यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन ए यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ऑप्शन बी यूनिफॉर्म रिसोर्स लिंक, ऑप्शन सी यूनिफॉर्म रजिस्टर लिंक, ऑप्शन डी यूनिफाइड रिसोर्स लिंक। यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 8, इन विच ऑफ द फॉलोइंग फॉर्म डाटा इज स्टोर इन कंप्यूटर। यहाँ पे पूछा गया है किस फॉर्म से कंप्यूटर में डाटा स्टोर किया जाता है। यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन ए डेसिमल, ऑप्शन बी बाइनरी, ऑप्शन सी हेक्साडेसिमल, ऑप्शन डी ऑक्टल। यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बाइनरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, टेक्नोलॉजी यूज टू प्रोवाइड इंटरनेट बाय ट्रांसमिटिंग डाटा ओवर वायर्स ऑफ टेलीफोन नेटवर्क इज। इसमें पूछा गया है कि एक टेक्नोलॉजी हो जो यूज किया जाता है इंटरनेट को ट्रांसमिट करने के लिए और उसको टेलीफोन वायर के नेटवर्क से जुड़ा जाता है, तो इसको क्या कहा जाता है। यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन ए ट्रांसमीटर, ऑप्शन बी डायोडेस, ऑप्शन सी एचएचएल, ऑप्शन डी डीएसएल। तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन डी डीएसएल। इसका फुल फॉर्म है डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, इसको कहा जाता है डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 10, डॉक्यूमेंट्स मूवीज इमेजेस एंड फोटोग्राफ्स एट्सेट्रा आर स्टोर एट। यहाँ पे पूछा गया है कि डॉक्यूमेंट्स मूवीज इमेज एंड फोटोग्राफ इस एक किस पे स्टोर होता है। यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन ए एप्लीकेशन सर्वर, ऑप्शन बी वेब सर्वर, ऑप्शन सी प्रिंट सर्वर, ऑप्शन डी फाइल सर्वर। तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फाइल सर्वर।
तो ये थे आज के कुछ इम्पोर्टेंट टॉप 10 कंप्यूटर एमसीक्यू जो सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।